अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल। आज हम देखेंगे आप किस तरह गो ट्रांसक्रिप्ट का ऑडियो टेस्ट को पास कर सकते हैं। उससे पहले अगर आपने मेरा अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कर लें। आपने सबसे पहले ये ज़रूर करना है कि आपने इसकी ट्रांसक्रिप्शन गाइडलाइन को ज़रूर पढ़ लेना है। जब आप इसकी ट्रांसक्रिप्शन गाइड को पढ़ लेंगे, उसके बाद जब आप इस ऑडियो फाइल को सुनेंगे, आपको बआसानी इसके रूल को पता चलता जाएगा और जहाँ जहाँ रूल आपने लगाना हो वहाँ आप बआसानी ये रूल लगा लेंगे। मैंने इसको किस तरह ट्रांसक्राइब किया है, मैंने सबसे पहले इस ऑडियो फाइल को डाउनलोड किया है। ऑडियो फाइल को डाउनलोड करने के बाद मैंने मुख्तलिफ़ ऑनलाइन सॉफ्टवेयर का यूज़ किया है और ऑनलाइन वेबसाइट जो मुख्तलिफ़ होती हैं जो ऑडियो को टेक्स्ट में कन्वर्ट करती हैं। मैं उन वेबसाइट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, आप खुद भी उसको ऑडियो को टेक्स्ट में कन्वर्ट कर सकते हैं। उसके बाद क्योंकि वो जो ऑडियो को टेक्स्ट में कन्वर्ट करती हैं बिल्कुल दुरुस्त नहीं करती, तो उसके बाद हमें मैन्युअली इसको सुनना पड़ता है और सुनने के साथ साथ जो जो गलती हो उसको हमने साथ साथ दूर कर लेना है। जब हम इस ऑडियो को टेक्स्ट फाइल में कन्वर्ट कर लेंगे मुख्तलिफ़ ऑनलाइन वेबसाइट या सॉफ्टवेयर का यूज़ करते हुए, उसके बाद आपने ग्रामरली का यूज़ करना है। ग्रामरली का यूज़ आपने क्यों करना है? ग्रामरली का यूज़ आपने इसलिए करना है कि आप जो इसमें स्पेलिंग मिस्टेक हो, जो वेबसाइट इसको कन्वर्ट करती है टेक्स्ट फाइल में, उसमें कोई स्पेलिंग मिस्टेक हो सकती है, तो ग्रामरली के थ्रू आपने सिर्फ स्पेलिंग मिस्टेक दुरुस्त करनी है। एक बात याद रहे, आपने ग्रामरली को यूज़ करते हो इसमें जो ग्रामेटिकल मिस्टेक हो वो आपने दुरुस्त नहीं करनी, क्योंकि इसमें क्लियर लिखा हुआ है रूल में कि आपने जो स्पीकर ग्रामेटिकल एरर करे, मिस्टेक करे, वो आपने दुरुस्त नहीं करनी। उसके बाद जब आप इसमें कोई जो स्पेलिंग मिस्टेक हो वो आप जब ठीक कर लेंगे, उसके बाद आपने इसको जो टेक्स्ट होगा उसको इस गो ट्रांसक्रिप्ट में पेस्ट करना है। इसको पेस्ट करने के बाद आपने इसको वन बाय वन सारा टेक्स्ट देखना है और उसमें जो जो रूल हो वो आपने लगाते जाना है। मिसाल के तौर पे यहाँ स्पीकर का टैग लगा दिया, उसके बाद कुछ यहाँ पर साइलेंस आया है तो मैंने साइलेंस का कीवर्ड यूज़ कर दिया, क्योंकि 4 सेकंड से तक हो तो उसमें साइलेंस यूज़ करते हैं, तो मैंने इसलिए 4 सेकंड यहाँ था तो मैंने साइलेंस का यूज़ कर दिया। उसके बाद ये इन्होंने म्यूज़िक का नेम लिखा है तो म्यूज़िक का नेम को हमने इटैलिक में लिखते हैं, तो इसलिए हम इसको इटैलिक में कर देंगे। इसमें जो जो आपने ऑडियो को प्ले करना है उस प्ले करने के साथ साथ इस टेक्स्ट फाइल को चेक करते जाना है। जहाँ जहाँ आपको गलती हो वहाँ आपने दुरुस्त करनी है। कोई वर्ड मिसिंग हो वो आपने इंक्लूड कर लेना है। अगर कोई इसमें रूल लगाना वाला हो तो वो आपने लगा लेना है। कोई वर्ड आपको सही क्लियर सुनाई नहीं दे रहा तो उसमें आपने ये टैग लगाना है अनटीचिबल। इस तरह के जो जो आपने टैग लगाने हैं वो आपने इस ऑडियो को प्ले करने के साथ साथ आपने एक बार सुनेंगे, 2 बार सुनेंगे, आपकी गलती इसमें तमाम गलती क्लियर हो जाएंगी। उसके बाद आपने इस पैराग्राफ को, इस जो टेक्स्ट को होगा इसको आपने पैराग्राफ की शेप में कन्वर्ट करना है, क्योंकि 500 वर्ड से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। मेरे ख्याल में रूल में यही लिखा हुआ था, आपने रूल इसी हिसाब से आपने इसको कन्वर्ट कर लेना है। जो जो इसमें रूल बताए गए हैं वो आपने इस रूल पर अप्लाई करना है। उसके बाद आपको इस तरह का ये ऑडियो को टेक्स्ट में मैंने कन्वर्ट किया, इस तरह का आपको ये कन्वर्ट हो जाएगा। मैं इसका लिंक आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, आप वहां से इसको कॉपी पेस्ट कर सकते हैं। इस तरह आप इस ऑडियो फाइल को, ऑडियो टेस्ट को दे सकते हैं और उम्मीद है आपका ये टेस्ट पास हो जाएगा। उम्मीद है यही आज की वीडियो थी। अगर आपको कोई और इसके रिलेटेड क्वेश्चन है तो आप कमेंट सेक्शन में मुझे बता सकते हैं, मैं आपका वहाँ पर आंसर दूंगा। तो उम्मीद है आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। बहुत बहुत शुक्रिया।